खांसी जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। तो फ्रेंड्स, आज हम सूखी खांसी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करें चैनल को। तो फ्रेंड्स, खांसी बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी या ठंड के कारण हो सकती है, लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते। हमारे ही किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे छुपे होते हैं जिससे हम खांसी जुकाम जैसी छोटी छोटी बीमारियां भी ठीक कर सकते हैं। तो आइए हम आपको बताते हैं। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंदे नींबू के रस और कुछ बूंदे के रस की बूंदे डालिए। रस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें, आपको खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिलेगी।